नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्नॉट लाइफ स्टॉक में। तो आज अपने जो बर्ड्स हैं वो 9 डे के हो चुके हैं। उसमें थोड़ा सा एक प्रॉब्लम आ गया है साउंड का। पता नहीं कैसे आया। मैनेजमेंट भी ठीक चल रहा है, ना ही ठंडी ना ही गर्मी मेंटेन हो रहा है, टेम्परेचर भी। पर ये समझ में नहीं आ रहा कि जो साउंड का प्रॉब्लम आया क्यों आया। अगर आप लोगों को पता हो किस कारण से आ सकता है समर सीज़न में। आज जो डेट है 27 अप्रैल का दिन है। समर सीज़न में अगर साउंड प्रॉब्लम आ रहा है तो किस कारण आ रहा है, अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसका सॉल्यूशन क्या है, क्या मेडिसिन से ये सही हो सकता है। अभी हम सिर्फ इस पर स्प्रे चल रही है फॉर्मलिन की, उसमें रिज़ल्ट है, कम है, पर डट नहीं रहा। बाकी ख़त्म नहीं हो रहा है। छोटे चिक्स हैं तो इसमें थोड़ा डर है कि वेट वगैरह लेगा कि नहीं लेगा। यदि आप लोगों को पता हो कि इसका सॉल्यूशन क्या है, किस मेडिसिन से ये सही हो सकता है, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी फीड इनटेक, वाटर इनटेक एकदम परफेक्ट चल रहा है। ऐसा है 5 कट्टे रोज़ की खा रहे हैं, उनकी 2.5 क्विंटल फीड उनकी जा रही है। फीड भी ठीक बढ़िया इनटेक कर रहा है और वाटर भी, लेकिन साउंड बंद नहीं हो रहा है। इतना था उतना ही रुक गया, स्प्रे से इतना फ़र्क है, बाकी बढ़ नहीं रहा। तो अगर आप लोगों को पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।